हे गाइस, आई एम लक्की गोयल। कुछ लोग कहते हैं हमको हिचकी या हिकअप्स आ रहे हैं, इसका मतलब हमको कोई याद कर रहा है। तो हमको क्या कोई इतना ही याद कर रहा है? इतना अंडर एस्टिमेट मत करो यार खुद को। तो हमको हिचकी क्यों आती है? वी नो दैट वी ब्रीथ थ्रू आवर लंग्स, पर एक और पार्ट है जो ब्रीदिंग के लिए इंपॉर्टेंट है, वो है डायफ्राम। डायफ्राम डोम शेप मसल है जो हमारे लंग्स और स्टमक के बीच में होता है। जब हम सांस लेने के लिए हवा अंदर लेते हैं तब डायफ्राम कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है जिससे हवा हमारे लंग्स में जा पाए। जब हम सांस छोड़ते हैं डायफ्राम एक्सपैंड हो जाता है जिससे लंग्स से हवा बाहर निकल पाए। कभी कभी ये इरेगुलर तरीके से कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है जिसके वजह से हमको हिचकी आती है। जनरली ये जल्दी जल्दी खाने की वजह से होता है या फिर ज़्यादा खाने की वजह से, या कभी ऐसे ही हो जाता है। तो अब ये हिचकी बंद कैसे कर सकते हैं? जनरली बहुत सारा पानी पीने से या फिर 3-4 बार अपनी ब्रीथ होल्ड करने से डायफ्राम को इनफ टाइम मिल जाता है नॉर्मल तरीके से फंक्शन करने के लिए, जिससे हिचकी बंद हो जाए। ट्राई करके देखो।